हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द्रौपदीज किचन। चलिए आज को स्मार्ट कुकिंग करते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग चिकन मटन खा के बोर हो गए हो या फिर आलू का वही सेम घुसा पिटा सब्जी खा के बोर हो गए हो, तो फिर आज मैं आप लोग के डिफरेंट रेसिपी ला रही हूँ। वो है पोटैटो दो प्याज़ा या आलू दो प्याज़ा। दो प्याज़ा मतलब दो टाइप से प्याज इधर यूज़ होगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो उसके लिए मैंने बड़ा साइज़ का आलू मैंने लिया है। आप चाहे तो छोटे साइज़ का ले सकते हो, इसलिए मैंने कट कर लिया है क्योंकि मैंने बड़ा लिया है। और उसको हल्का सा मैंने बॉयल कर लिया, बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, हाफ़ बॉयल करना है। उसके बाद मैं इसको सरसों के तेल में फ्राई कर रही हूँ। कोशिश कर चाहो तो वाइट ऑयल में इसका ग्रेवी बनाना, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल से फ्राई करने में आलू में जो टेस्ट आता है वो कुछ अलग ही लेवल का होता है, बहुत ज़्यादा टेस्ट देता है। तो आलू को मैं हाई फ्लेम में अच्छे से फ्राई कर रही हूँ, लेकिन बीच बीच में इसको मीडियम फ्लेम कर देंगे अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो, क्योंकि आलू हमारा ऑलरेडी आधा पका हुआ है। ये फ्राई करते करते ये बाकी पूरा पक जाएगा। अगर शुरू में हम ज़्यादा पका लेते तो वो गल जाता। अब एक मसाला रेडी कर रही हूँ, इसलिए मैं ले रही हूँ काजू या कैशियो, छोटे छोटे पीसेस में है ये। इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी, एक पाउडर बना लूँगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बॉइल्ड टोमेटो, क्योंकि मुझे टोमेटो प्यूरी बनाना है जो मैं घर में ही बना रही हूँ इस काजू के साथ ही। तो टोमेटो को सिंपली मैंने बॉयल किया, उसके बाद उसका छिलका निकाल के मैंने प्यूरी बना लिया। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने वाइट ऑयल ले लिया 3 टेबलस्पून, उसमें एक बड़ी इलायची तोड़ के डाल दिया और खड़ा जीरा मैंने डाल दिया 1/4 टीस्पून। अब जीरा जैसे क्रैकल करने लगा तो मैंने जो टोमेटो प्यूरी और जो काजू का पेस्ट बनाया था वो मैंने डाल दिया। इस समय हमारा जो फ्लेम है गैस का वो बिल्कुल आप कम कर दीजिए, हीट बिल्कुल लो हीट में इसको हम फ्राई करेंगे। और मैंने अदरक डाल दिया 1 टीस्पून पिसा हुआ अदरक या अदरक पेस्ट, जिंजर पेस्ट। अब मैं लो टू मीडियम फ्लेम में इसको फ्राई करते रहूँगी मसाले को 4 से 5 मिनट। अब मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर, जो नॉर्मली हम घर में रेड चिली पाउडर यूज़ करते हैं, देगी मिर्च, वही हम डाल रहे हैं। तो इस समय गैस के फ्लेम को ऑफ कर दीजिए, आप बिल्कुल लो कर दीजिए, अदरवाइज़ ये रेड चिली पाउडर जल जाएगी। हमको जो ये ब्यूटीफुल रेड कलर चाहिए वो नहीं आएगा। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ चीनी कलर को और ज़्यादा इन्हेंस करेगा और ज़्यादा अच्छा उभार के आएगी ये रेड कलर। तो इसके लिए हम कोई कश्मीरी रेड चिली पाउडर यूज़ नहीं कर रहे हैं, ना कि हम यूज़ कर रहे हैं कोई कलर। अब मैंने डाल दिया बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला का रेसिपी मैंने एंड स्क्रीन पे दे दिया है, आप लोग प्लीज़ देख लेना। मैंने 1 टेबलस्पून बिरयानी मसाला डाला है। ये सारे मसाले को मैं लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई कर रही हूँ धीरे धीरे। हाई फ्लेम में नहीं फ्राई करना है तो मसाला जल जाएगी। तो हम धीरे धीरे इसको 10 मिनट तक इसको धीरे धीरे फ्राई कर रहे हैं। अब मैंने डाल दिया नमक स्वादानुसार। यहाँ मैंने 400 ग्राम के आसपास आलू लिया है, इसलिए 2 टीस्पून नमक डाला है। एक तेजपत्ता डाल दिया। अब मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर 1 टीस्पून। अब मैं डाल रही हूँ दही 1/4 कप। मैंने दही को फेंट लिया है, ये घर में सेट किया हुआ दही है, तो उसी को फेंट के मैं डाल रही हूँ। अब मैं इसमें जो भी पानी यूज़ करूँगी, मैं कोई अलग से पानी यूज़ नहीं करूँगी। मैं वही जो फेंटा हुआ दही मसाला, वही मिक्सर ग्राइंडर को धो के उसी का पानी 1 कप यूज़ करूँगी। अब देखिए हमारे मसाले से ऑलरेडी तेल अलग हो रहा है, मतलब हमारा मसाला जो है वो 70% कुक्ड हो चुका है। इस समय हम फ्लेम को मीडियम में रखेंगे और मसाले को कंटिन्यूसली ऐसे पकाते रहेंगे, फ्राई करते रहेंगे। हम चाहे तो इस पर थोड़ा सा ढक्कन लगाएंगे और लो फ्लेम में डाल देंगे ताकि मसाला पूरा पक जाए। तो ऐसे ढक्कन लगा के हम 5 मिनट रखेंगे। 5 मिनट बाद अब देखिए बिल्कुल ही तेल अलग हो गया है और मसाला अलग हो गया, मतलब हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। अब इस मसाले में मैं थोड़ा थोड़ा पानी जो मैंने वो मिक्सर ग्राइंडर पे जो भी मसाला लगा हुआ था उसी को धोल के मैं डाल रही हूँ। जैसे मैंने बोला मैं टोटल 1 कप पानी यूज़ करूँगी अभी, तो थोड़ा थोड़ा वह पानी डालूँगी और मसाले को ऐसे फ्राई करती रहूँगी। तो कोशिश करना जो टोटल 1 कप पानी है वो एक ही बार में ना डाले, उसको 3 बार में डाले। मतलब एक बार डालो, उसको वो पानी सूख जाए तो फिर नेक्स्ट टाइम डालो, फिर वो सूख जाए तो 3rd टाइम डालो। तो उससे मसाला एकदम परफेक्ट बनता है, क्योंकि उसका बीच का जो टाइमिंग होता है ना, गैप होता है, वो उसमें मसाला अच्छे से पक जाता है। तो ये मीडियम फ्लेम में आप पकाते रहे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी 1 टीस्पून।
थोड़ा सा हाथ में आप उसको मसल के डाल दीजिए। अब हमारा इसी मसाले में मैं आलू को ऐड कर रही हूँ जो हमने फ्राई करके रखा है। याद रखिए ये आलू ये 90% कुक है, बाकी 10% इसी मसाले में ये कुक होगा धीरे धीरे। तो बेसिकली बात ऐसी है, जब भी हम किसी भी ग्रेवी का आइटम बनाते हैं तो ग्रेवी जितने देर से धीरे धीरे हम पकाते हैं उतना टेस्टी होता है। ढक्कन लगाएंगे और धीमी आंच में लो फ्लेम में हम 10 मिनट तक इस आलू को पकाएंगे इन ग्रेवी के साथ। तो बचा हुआ पानी मैंने डाल दिया। थोड़ा लिक्विड दिख रहा है ग्रेवी, लेकिन इसमें हमने काजू डाला है, दही डाला है, तो ये जैसे कि कुकिंग हो जाएगी उसके बाद भी जो आफ्टर कुकिंग प्रोसेस होता है उसमें ये सेट हो जाएगा और ये ग्रेवी जो है काफ़ी थिक हो जाएगी, क्योंकि काजू, दही, टमाटो ये सारा फूल के ये ग्रेवी को काफ़ी थिक कर देगा। अब प्याज को फ्राई करते हैं, क्योंकि हम 2 प्याज़ा बना रहे हैं तो हम छोटे छोटे प्याज ले लिया है, उसको अच्छे से छिलके से हटा के मैं बटर में फ्राई कर रही हूँ। थोड़ा सा नमक छिड़क दीजिए इसमें। अब इस प्याज को मैं उसी आलू में मिला दूंगी और साथ में सेकंड टाइप ऑफ प्याज, मतलब मैं बिरिस्ता बना रही हूँ या फ्राइड ऑनियन, उसके लिए मैंने प्याज को एकदम पतला पतला काट लिया है और ऐसे वाइट ऑयल में इसको मीडियम फ्लेम में धीरे धीरे फ्राई करते रहिए। जैसे ये ब्राउन, लाइट ब्राउन ऐसे हो जाए, इसको छान के पेपर टॉवल में रख दीजिए और इसमें से मैं थोड़ा ही यूज़ करूँगी, सारा यूज़ नहीं करूँगी, इसको मैं प्रिजर्व करके रखूँगी। ऑनियन मैंने फ्राई करके रखा था वो, और जो मैंने अभी बिरिस्ता या फ्राइड ऑनियन बनाया वो सारा ऑनियन मैंने ऊपर से डाल दिया और साथ में डाला है थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ता या कोरिएंडर लीव्स। तो कैसा लगा आज की रेसिपी ज़रूर कमेंट करके बताएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।